हेलो दोस्तों, आपका A.K मोबाइल में स्वागत है। आज हम Mi 4X का चार्जिंग पिन चेंज करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले मोबाइल को सावधानीपूर्वक खोल लेंगे। अब सीसी बोर्ड को बाहर निकालेंगे। हल्का पेस्ट लगाकर हॉट गन से हीट देंगे। चार्जिंग पिन के सेक्शन को सोल्डिंग आयरन से साफ कर लेंगे। अगर हो सके तो डिसोल्डिंग वायर का प्रयोग करें। अब नया चार्जिंग पिन लेंगे, उस जगह पर रख देंगे और हल्का हल्का रांगा लेकर साइड से लगा देंगे। हल्का हॉट गन का प्रयोग करेंगे जिससे पिन अपनी जगह पर परफेक्ट बैठ जाए। हल्का पेस्ट लगाकर पीछे के पांचों पॉइंट को अब जोड़ेंगे। पिन लगाने के बाद पिन को हम साफ कर लेंगे, पेट्रोल से वॉश कर लेंगे।
इस तरीके से आप सभी एंड्रॉयड मोबाइल का पिन लगा सकते हैं। मोबाइल रिपेयरिंग से जानकारी के लिए कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।